दोस्तों, अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी कभी इबरत के लिए कुछ निशानियां दिखा देता है। ऐसा ही वाकया जब पेश आया, लोगों को कब्र से चीखो पुकार की आवाज सुनाई दी। लोग जब कब्रिस्तान की तरफ दौड़े हुए आए तो जब कान लगाकर सुना तो वाकई बड़ी अजीब आवाजें आ रही थी। आप भी इस आवाज को सुन सकते हैं। इसीलिए तो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु जब भी किसी कब्र के पास जाते थे इस कदर रोते कि दाढ़ी मुबारक भी तर हो जाती थी। अल्लाह ताला हम सबको भी कब्र के अजाब से हिफाजत फरमाए।